अरे ये तो थार गाड़ी है। ओहो, थार गाड़ी से चिंकी तो नीचे गिरी हुई है। ओहो ये देखो, चिंकी के ऊपर जंगली जानवर ने हमला कर दिया। ओ थार गाड़ी के ऊपर भी। ओहो देखो, छोटे छोटे बच्चे आए हुए हैं जंगली जानवर के। ओहो, चिंकी के ऊपर देखो कैसे हमला कर दिया। चिंकी तुम तो जमीन में पड़ी हुई हो। वो ये नो, ये क्या, ये तो स्पाइडरमैन है भी। स्पाइडर के मैन के ऊपर भी जंगली जानवर हमला कर दिया, छोटे छोटे जंगली जानवर ने। ओहो देखो बच्चों, अरे अरे ये देखो कैसे दहाड़ रहा है। ये तो छोटे छोटे बच्चे स्पाइडरमैन के ऊपर और चिंकी के ऊपर हमला कर दिए, और महिंद्रा थार गाड़ी के ऊपर। ओहो चलो इन लोग की मदद करते हैं, वो किसी से मदद मांगते हैं। वो नो, ये देखो कौन आएगा मदद करने के लिए। हे ये देखो, कैप्टन अमेरिका आ गए हैं अपने ट्रक लेके। कैप्टन अमेरिका जी, चलो चलो स्पाइडरमैन की मदद करो, जल्दी जल्दी से आ जाओ, क्योंकि कैप्टन अमेरिका जी स्पाइडरमैन के ऊपर हमला हो गया है। ओहो वहां तो जंगली जानवरों ने हमला कर दिया, छोटे छोटे जंगली जानवरों ने। ओहो देखो कैप्टन अमेरिका, जल्दी से आओ। ओहो ये तो जंगली जानवर को मार मार के भगाना है तुम्हें। आ जाओ कैप्टन अमेरिका, नीचे आ जाओ। ओहो चलो इन लोग की धुनाई करो, ये तो छोटे छोटे बच्चे आए हुए हैं जंगली जानवर। ओहो चलो चलो, बहुत बढ़िया। ओहो ये देखो कौन कौन से जानवर है, यहाँ तो आ जाओ जल्दी जल्दी से। चलो चलो, कैप्टन अमेरिका देखो कैसे मारने आए हैं छोटे छोटे जंगली जानवर को। मारो मारो, ढिसुम ढिसुम, बहुत बढ़िया। और मारो। ओहो ये देखो जंगली जानवर, वो जंगली शेर भी है इसमें। मारो मारो, ये तो स्पाइडरमैन को खा रहा है। स्पाइडरमैन की जी को क्या हालत हो गई है। मारो कैप्टन अमेरिका, बहुत बढ़िया। ओहो जल्दी जल्दी से मारो, बहुत बढ़िया। देखो चिंकी की मदद करना है, मारो। ओहो बहुत बढ़िया। ये देखो कैप्टन अमेरिका ने सभी जंगली जानवर को मार दिया है। ओहो चलो इनकी मदद करते हैं। और कैप्टन अमेरिका जी, तुमने तो बहुत अच्छा किया, तुम्हारा तो धन्यवाद। ओहो ये देखो, ये तो जंगली जानवर कितने सारे मरे पड़े हुए हैं यहाँ तो। वो देखो कौन कौन से जंगली जानवर हैं। चलो इन्हें जंगल में लेके चलते हैं, वरना ये जंगली जानवर दोबारा जिंदा हो जाएंगे और दोबारा छोटे छोटे बच्चों पर हमला कर देंगे। चलो चलो तुम लोग ट्रक पर आ जाओ जल्दी जल्दी से, तुम्हें तो जंगल में लेके चलेंगे कैप्टन अमेरिका जी। ओहो ये देखो, बहुत बढ़िया। ओ ये देखो छोटे छोटे जंगली जानवर। चलो चलो जल्दी से ट्रैक पर बैठ जाओ तुम लोग। हो ये देखो, जंगली शेर, छोटा बच्चा आया हुआ है, ये तो जंगल से लगता है निकल कर। चलो बहुत बढ़िया। ओहो ये देखो स्पाइडरमैन और चिंकी की मदद करनी पड़ेगी। हे कैप्टन अमेरिका जी, चलो जल्दी से आ जाओ, छोटे छोटे बच्चों की मदद करनी है। वो थार गाड़ी को उल्टी पड़ी हुई है, इसको भी सीधा करना है अपने ट्रक गाड़ी से। चलो चलो जल्दी से चलो। ओहो ये देखो, थार गाड़ी को सीधा करो ताकि चिंकी और स्पाइडरमैन यहाँ से जाएं जल्दी से। ओह बहुत बढ़िया, डुन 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 डुन, करो करो जल्दी से, बहुत बढ़िया। ओ नो, ये देखो थार गाड़ी तो कैसे उल्टी है। ओ डुन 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 डुन, ओहो ओ, चलो चलो, ओ वाओ, ये देखो थार गाड़ी तो सीधी हो गई है। बहुत बढ़िया कैप्टन अमेरिका, तुमने तो बहुत मदद किया। हे चिंकी, चलो तुम अब तो थार गाड़ी पर बैठो अपनी गाड़ी से और अपने घर निकल जाओ। ओहो देखो स्पाइडरमैन, तुम भी जाओ यहाँ से, वरना जंगली जानवर तुम्हें भी खा जाएंगे। देखो तो तुम्हारी क्या हालत हो गई है। चलो चलो अपनी थार गाड़ी लेके जाओ। चलो चलो, डन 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 डन, चलो चलो बच्चों, निकलो यहाँ से, जल्दी से निकल जाओ, वरना जंगली जानवर दोबारा तुम्हारे ऊपर हमला कर देंगे। बहुत बढ़िया। ओहो देखो कैप्टन अमेरिका, तुम्हारे तो जंगली जानवर हैं, चलो इन्हें जंगल में छोड़ के आते हैं, जल्दी जल्दी से चलो। बहुत बढ़िया, अपनी ट्रक गाड़ी से चलो कैप्टन अमेरिका, चलो जल्दी जल्दी से, डन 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 डन, चलो चलो। ओहो ये देखो, जंगली जानवर तो छोटे छोटे बच्चे मरे पड़े हुए हैं, इन्हें चलो जंगल में छोड़ के आते हैं, वरना ये जंगली जानवर छोटे छोटे बच्चों पर हमला कर देते हैं। ये तो बहुत गंदे जानवर हैं। ओहो ये देखो, यहाँ तो जंगल आ गया। ओहो देखो जंगल में क्या है। ओह ये क्या, ये तो जंगली जानवर, जंगली जानवर तो अपना पार्क तोड़कर भागे हुए हैं। ओहो ये देखो, जंगली जानवर तो पिंजड़े से निकल कर कैसे भाग गए हैं। ओहो ये देखो, पिंजड़े को तोड़ दिया था ये तो जंगली जानवर। ओहो अब तो पिंजड़े को सही करना पड़ेगा और जंगली जानवर को इनमें रखना पड़ेगा। ये तो जंगली जानवर अपना पिंजरा तोड़ तोड़ के भागे हैं। देखो जंगली जानवर का घर। ओहो ये देखो, ये देखो इनकी क्या हालत हो गई है। ओहो चलो जंगली जानवर को सही कर कर इसमें रखते हैं। ओहो यहाँ तो बहुत बड़ा जंगल है। ओह ये देखो कौन आया हुआ है, ये तो जंगली जानवर का घर है। ओहो चलो जंगली जानवर, तुम इसमें आ जाओ और तुम्हें यहाँ तो बंदी बनाना पड़ेगा। ओहो चलो इसको सही करते हैं। वाह, ये देखो जादू से सही हो गया, बहुत बढ़िया। ओहो ये देखो, चलो जंगली जानवर अब तुम इसमें आ जाओ और दोबारा यहाँ कभी मत आना, वरना छोटे छोटे बच्चों पर हमला कर देते हो। चलो तुम्हें ये देखो अपने घर पे चलो। ओहो देखो जंगली जानवर, चलो चलो तुम, बहुत बढ़िया। ओहो ये देखो जंगली जानवर, चलो चलो आ जाओ। ये देखो जंगली शेर, ओहो छोटा जंगली शेर है, ये तो जंगल से निकल कर भाग के आते हैं छोटे छोटे जंगली जानवर।
ओहो ये देखो, ये तो पार्क में बंद गए हैं। ये तो अपने पिंजड़े से निकल कर आए थे और चिंकी और स्पाइडरमैन के ऊपर हमला कर दिए। ओहो ये देखो जंगली घोड़ा। ओहो ये तो बहुत गंदा घोड़ा है। ओहो देखो और कौन सा जंगल। ओहो ये देखो जंगली शेर है। ओहो ये तो बहुत गंदा है। ये तो चिंकी को ही खा रहा था। ये देखो बच्चों, वाह, ये देखो ये कौन सा घोड़ा है। ओहो ये तो बहुत गंदा कुत्ता है। लगता है ये तो कुत्ता है। ओहो ये तो जंगली और जानवर और बहुत गंदे हैं। ओहो अब तुम लोग यहाँ से बाहर मत निकलना, अपने घर पर रहो। ओहो तुम्हें यहीं पर खाना मिलेगा। ओहो देखो तुम्हारा ये तो घर है, बहुत बढ़िया। चलो चलो अब तुम लोग कभी मत आना। ओहो कैप्टन अमेरिका ने तुम्हारी बहुत मदद की। कैप्टन अमेरिका चलो तुम अपने घर चलो। ओहो ये तो जंगली जानवर अब नहीं आएंगे दोबारा। चलो तुम यहाँ से भी निकल चलो, वरना तुम्हारे ऊपर भी हमला कर देंगे जंगली जानवर। ये तो बहुत गंदा है। चलो कैप्टन अमेरिका जल्दी जल्दी से चलो अपने घर चलो, यहाँ से जल्दी से। ओहो बच्चों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो जल्दी जल्दी से। कैप्टन अमेरिका जी अपने घर चले हैं, चलो चलो चलो।